ऑफर कब आएगा? भाई इनमें आज ऑफर आने वाला है, आज ही ऑफर आने वाला है। कब नहीं आएगा, आज ही ऑफर आ जाएगा आपका। ये ऑफर में आया हुए हैं। साइज़ की इसकी बात करें तो 1x1 का होने वाला है। सिर्फ मात्र 12 पीस हमारे पास में आए हैं। ये आपको ये ऑफर में इसका प्राइस क्या होने वाला है? 26 इसका प्राइस होने वाला है। ऑनलाइन प्राइस की हम बात करते हो तो 180 रुपये जाता है। हम आपको देने वाले हैं बिल्कुल फ्री। 26 जनवरी तक आपका ऑफर रहेगा। ये टोटल आपको बिल्कुल फ्री दे जाएगा। जो भी हमारे शॉप से 500 रुपये तक की खरीदी करता है, जी हाँ 500 तक की जो भी खरीदी करता है, हम आपको देंगे ये बिल्कुल फ्री।